असलम भाई, कैसे महसूस कर रहे हैं? मोराल कैसा है? मोराल हाई। दोज़ख तंगी के बाद भी हाई है? दोज़ख तंगी वाकई दोज़ख तंगी है। दोज़ख तंगी सलाम है आपको, जिसने आपका नाम रखा है उसके बाप दादा को सलाम है। शाहजी, मजा आया आपको? जबरदस्त, बहुत जबरदस्त। दोज़ख तंगी ने जो है वो उधर तो वाकई वो दोज़ख लगा। वाकई दोज़ख लगा। और यहाँ पे जो है ना, ये जन्नत वाला सीन है भाई, सच में जन्नत वाला सीन है। दोस्तों, कल आते हुए रास्ते में टायर का ये जगह किसी पत्थर से टकरा गया था और वो शार्प पत्थर था, तो यहाँ से थोड़ा सा टायर भी पुराना है, फट गया टायर। तो अभी इसमें मैं सोल्यूशन लगाता हूँ। ट्यूबलेस टायर का ये फ़ायदा है, आपने इस धागे के ऊपर सोल्यूशन लगाया और यहाँ से आपने डाल दिया करके, आप इसको झटके से खींचे, जल्दी से ये लग गया। और ये काफ़ी ज़्यादा फटा है, फिर भी आप तकरीबन कोई 70-80 किलोमीटर इसको लेकर आए हैं जी। ये रबड़ बांध कर इसको। रबड़ बांध। भाई ये जुगाड़ मैंने आज पहले नहीं बताया, रबड़ बांध के जो है ये असलम भाई, इसको ऑफ रोडिंग में मैं यहाँ से आपको दिखाऊंगा, 70-80 किलोमीटर लेकर आए हैं जी। अभी ये थे, मैं इसको दोबारा ट्यूब से बांधता हूँ, लेकिन उम्मीद है कि ये आप इसको काट लें। जी, आप इसको काट लें, मेरे ख्याल में ये ऊपर नीचे नहीं होगा फिर। ये हाँ, साइड पे आ जाएगा, साइड पे आ जाएगा। साइड पे आ जाएगा। ये देख ले असलम भाई, इसको ऐसे करके मैं आपको व्हील के यहाँ से भी दिखाता हूँ। ये व्हील के अंदर से ले जाके थोड़ा सा बम्पी होगा, थोड़ा सा, ज़्यादा फील नहीं होगा, लेकिन अगर आप ट्रिकी इसको बांध देते हैं तो ये रबड़ रखना बहुत लाजमी चीज़ है बाइकर्स के लिए। और ये एक नई चीज़ सीखी है असलम भाई से। ये देखिए भाई, यहाँ से व्हील के बीच में से ला कर जो है ये इसको बांध रहे हैं, अच्छा स्ट्रेच करके। रबड़ आपके पास अच्छा वाला होना चाहिए, क्योंकि अगर ये रबड़ ने काम छोड़ दिया तो फिर मसला करेगा। दोस्तों, ये रास्ता है जरजरी का। जब आप 0 पॉइंट से आएंगे, यहाँ से होते हुए जो है वो आप ये जाएंगे। बहुत ही खूबसूरत और अनटच रास्ता है और आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। थोड़ा रेस्ट करो। नीचे जाते हैं, नमाज बहुत लेट हो रहा है। उधर नमाज भी पढ़ते हैं, अच्छा, अपना ड्रोन भी उड़ाते हैं, थोड़ा रात को रुकते हैं उसमें। दोज़ख तंगी क्या कहते हैं? नहीं चलते हैं। वो देखे, वो अल्लाह लिखा हुआ है वो। हाँ, क्यों चलते हैं, क्या करेंगे फिर? तो आप चले वहाँ, नमाज तो पढ़े। दोज़ख तंगी बहुत ही खूबसूरत जगह। ज़ियारत से उतरते हुए आप हरनाई और शारक साइड पे जब जाएंगे, वहाँ से वापस कोयटा आएंगे, लेकिन इंतहाई गंदा रोड बारिशों की वजह से इतना ख़राब हो चुका था, इतना जलील किया कि वापस इसी रास्ते से ज़ियारत जाने का सोच भी नहीं सकते थे। फुटेज मेरी करप्ट हो गई, नहीं तो मैं आपको दिखाता कि कितनी जलालत उठाई इस रोड पे। भाई ये सीन्स आप चेक करें। वहाँ से हम आए थे, वो दर्रे से हम आए थे, और वहाँ से जो है वो उसी सबसे ऊपर वाले पहाड़ के पीछे जो है वो ज़ियारत है, मगर रोड का ना पूछे। सीन्स ज़बरदस्त है, सीन्स में कोई शक नहीं है, लेकिन रोड के बारे में जो है ना वो बिल्कुल भी बकवास एक्सपीरियंस है। हालांकि टूरिस्ट भी हैं इस रोड पे, गाड़ियाँ भी आ रही है और भी गाड़ियाँ आ रही है। अभी हमने BMW बाइक्स वाले को भी देखा, लोकल भी नहीं थे, हम तो चलो लोकल हैं यहाँ के। तो ये सीन्स चेक करें।
नमाज लेट किबला किस साइड है असलम भाई? नहीं है उसमें, नहीं है। देखें अमीर साहब को जो है वो चाइनक धोने के लिए भेजा है। अमीर साहब बड़े गुस्से में, चाइनक धोने के लिए उनको भेजा है। दोस्तों ये 128 तो फुल हो गया है। असलम भाई डांट रहे थे कि मेमोरी कार्ड उठाओ, तो ये 128 तो फुल हो गया है। और ये निकालते हैं जेब से दूसरा 128 और इसको डालते हैं। दोस्तों यहाँ से जो है बस चाय पी के निकलते हैं। बहुत ही खूबसूरत जगह है, भाई को जो है वो काम पे पहुँचना है, वरना असलम भाई का तो बहुत दिल कर रहा है इधर रात गुजारने का, लेकिन नहीं भाई यहाँ टेंशन है, हालत ख़राब है। टेंशन है हालत। हाँ वैसे भाई यहाँ रात अगर आप नंबर्स में नहीं हैं तो यहाँ रात ना गुजारे बेहतर है, अपनी सेफ्टी के लिए जो है वो। बाकी ये चाय देखें असलम भाई ने किस चीज़ में डाल के दी है। अमीर साहब है, अभी क्या कह सकते हैं। तो बिस्किट विस्किट खाते हैं और निकलते हैं, लेट हो रहे हैं। यार ये चेक करो आप, ये आप ज़रा चेक करो, ये क्या सीन है, कैसे ग्रीन है। मुझे तो नहीं लगता कैमरे में आपको नज़र आ रहा होगा। बहुत ही ग्रीन है, आउट क्लास एरिया है। नहीं जा रहे हैं, कैसी जगह है। ये सारा पहाड़ जो है ज़बरदस्त ग्रीन है, आपको नज़र नहीं आएगा लेकिन बहुत ही खूबसूरत है। दोज़ख तंगी से जैसे ही आप नीचे आते हैं रोड भी कारपेटेड हो जाता है, पानी भी आपको मिल जाता है, बहुत ही बेहतरीन। दोस्तों नमाज पढ़ लिया, ये दुमड़ान है। क्या एरिया है भाई। शाहजी मज़ा आया आपको? ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त। दोज़ख तंगी ने जो है वो उधर तो वाकई वो दोज़ख लगा, वाकई दोज़ख लगा। और यहाँ पे जो है ना ये जन्नत वाला सीन है भाई, सच में जन्नत वाला सीन है। और यहाँ पे आपको ये एक शॉप मिलेगी, एक शॉप पीछे भी थी, छोटा सा गांव है बिल्कुल। और ये देख लें पीछे मेरे, ज़बरदस्त। नमाज पढ़ लिए, अभी कोयटा का आगे का सफ़र करेंगे। असलम भाई कैसे महसूस कर रहे हैं, मोराल कैसा है? मोराल हाई, दोज़ख तंगी के बाद भी हाई है। दोज़ख तंगी वाकई दोज़ख तंगी है। दोज़ख तंगी सलाम है आपको, जिसने आपका नाम रखा है उसके बाप दादा को सलाम है। ये असलम भाई वो दर्रा अगर आप देख रहे हैं वो जरजरी है, वहाँ से जरजरी। जब आप जरजरी की मेरी ड्रोन की वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। ये एरिया चेक करें, वो पहाड़ी, दो पहाड़ों के बीच में जो आप देख रहे हैं वो उसके पीछे जो है वो जरजरी है। और ये वैली आप चेक करें भाई, वैली चेक करें, रोड चेक करें। और ये सीन है भाई। सूरज के डूबने में अभी है टाइम। और ये पुल के नीचे बहता पानी, क्या बात है भाई, काफ़ी तेज़ और ज़्यादा पानी है। और ये मेरे ख्याल में शायद से भी जाता है, तरफ से तो नज़र भी नहीं आ रहा है पीछे से किस तरफ जा रहा है। असलम भाई हो गए रवाना, मुझे भी निकलना। ये पानी है भाई, ये चेक करें, ये पानी ज़बरदस्त पानी है दोस्तों, बहुत ज़बरदस्त जगह है।
दोस्तों हरनाई से आ रहे हैं, ये जरदालू का बोर्ड लगा हुआ है, ये वाला रास्ता जो है ये जरदालू को जा रहा है और ये रास्ता जो है ये कोयटा जाएगा। बहुत ख़राब रोड है, शुरू में बहुत ही अच्छा रोड मिला लेकिन उसके बाद बहुत दरबदर, यकीन करें गर्दन कमर सब कुछ तोबा तोबा। अपने टायर जो भी आप गाड़ी माड़ी बाइक जो भी ला रहे हैं A1 होना चाहिए, A1। बहरहाल जगह बहुत खूबसूरत है।